हेलो फ्रेंड्स, वंस अगेन वेलकम टू माय चैनल मॉस्कीज किचन। सो आज फाइनली मैं आपके साथ वो इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक शेयर कर रही हूँ बिकॉज हम सभी को पता है कि कोरोना का न्यू वेरिएंट भी आ गया है। तो उससे बेटर है कि वो कहीं ना कहीं अटैक करे हमारी बॉडी को, तो हमें पहले ही सेफ चलना है। सो ये एक सर्दी जुकाम खांसी का रामबाण इलाज है, ट्राइड और टेस्टेड है। मेरे घर पर ये हमेशा कई सालों से चलता आ रहा है और वही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सो यहाँ पर इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। सबसे पहले मैंने ये फ्रेश जो तुलसी होती है, तुलसी के लीफ लिए हुए हैं, पत्तियां ली हुई हैं, मैंने उन्हें अच्छे से क्लीन कर लिया। साथ ही यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर है, 3 मैंने लौंग ली हुई है, हाफ स्पून मैंने इसमें लिया हुआ है दालचीनी पाउडर और हाफ स्पून मैं इसमें ऐड किया है अजवाइन, बिकॉज अजवाइन भी गर्म होता है। साथ ही इसमें मैंने 3 लिए हैं ग्रीन इलायची, आप देख सकते हैं, और साथ ही इसमें एक हाफ तेज पत्ता का मैंने लिया हुआ है और इसमें जिंजर ली हुई है मैंने। तो अगर आपके पास ये सारी चीज़ें पाउडर फॉर्म में नहीं है तो भी आप उन्हें ले सकते हैं। मेरे पास जो पाउडर फॉर्म में अवेलेबल थी मैंने पाउडर फॉर्म में ले ली है और बाकी नॉर्मल साबुत ले लिए हैं। तो जो साबुत हैं चीज़ें उन्हें मैं सबसे पहले क्रश कर लूँगी। तो मैंने लौंग, इलायची और जो अजवाइन है उसे ले लिया है और उसे मैं इस तरीके से क्रश कर रही हूँ। सो गाइस, ये एक बहुत ही अच्छा रामबाण इलाज है बिकॉज मेरे घर पर स्पेशली क्या होता है, अगर मेरे हस्बैंड को कहीं ना कहीं फील होता है कि कल तक वो बीमार पड़ सकते हैं, उन्हें हल्का हल्का थ्रोट पेन होना स्टार्ट होता है या हल्का सा उन्हें फील होता है या रनी नोज होने वाली है नेक्स्ट डे तक, तो वो मुझे बस एक अलर्ट कर देते हैं और मैं इस काढ़ा को फटाफट से बनाकर उन्हें 2 से 3 बार दे देती हूँ और नेक्स्ट डे वो बिल्कुल ही परफेक्ट होते हैं, फाइन होते हैं, फिट होते हैं। सो लेकिन अगर आपको ऑलरेडी आपको कोल्ड कफ थ्रोट पेन वगैरह हो गया है तो भी आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आप इसे थ्राइस अ डे लीजिए, मिनिमम आप 2 टाइम्स तो लीजिए ही, मॉर्निंग, अर्ली मॉर्निंग और बिफोर गो टू बेड, रात में। सो और अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे दिन में भी एक बार ले लीजिए। तो आपका जो कफ, कोल्ड एंड रनी नोज है, आपका थ्रोट पेन है, वो बिल्कुल ही 2 से 3 दिन में परफेक्टली आप फाइन हो जाएंगे। सो ये एक ऐसा ही रामबाण इलाज है जो कई सालों से लोग आजमाते आ रहे हैं। और यहाँ पर देखिए मैंने सिर्फ हाफ कप ये जो काढ़ा है बनाना था, तो उसके लिए मैंने क्या किया, 1 कप। और अगर मैं यहाँ पे कप बोल रही हूँ तो कप का मतलब यहाँ पे है जो कॉफ़ी मग होता है, नॉट वो टी वाले छोटे साइज के कप। अगर टी वाले कप से आप नाप कर अगर बना रहे हैं तो आपने 2 कप पानी डालना है, लेकिन अगर आप कॉफ़ी मग से डाल रहे हैं तो कॉफ़ी मग से आपने 1 कप पानी डालना है। उसके बाद आपने ये सारी चीज़ें जो इंग्रेडिएंट्स थे ये इस पानी में डाल देने और इन्हें कंटिन्यू तब तक बॉईल करना है जब तक कि आपका हाफ मग पानी इसमें काढ़े का ना रह जाए। और इस तरीके से छान कर आपने इसे पी लेना है। गर्मा गर्म जितना हो सकता है आप उतना गर्म इसे लीजिए। और काफ़ी सारे लोग हैं, अगर आपको लगता है कि यार ये तो बहुत ज़्यादा स्पाइसी हो रहा है, तो आप उसके लिए एक सॉल्यूशन आपके पास होना चाहिए। वो है मैं इसमें हनी मिला लेती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लगभग हाफ स्पून में हनी इसमें ऐड कर ले रही हूँ बिकॉज हनी भी गर्म होता है हमारी बॉडी के लिए। सो शुगर को अवॉइड करिए, शुगर फ्री रखिए इसे, चीनी ना मिलाएं आप, ज़्यादा बेहतर है। और अगर गुड़ आप ले सकते हैं, जैगरी, तो वो आप ले सकते हैं, कोई ऐसा इश्यू नहीं है। जैगरी जो है बहुत अच्छी है हेल्थ के लिए। सो इसे ट्राई करिए इस विंटर में।